अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक होंगे। तो आज हमारा चैलेंज है इस टेडी बियर को बनाना इस स्लाइम से। तो आए देखते हैं कैसा बनता है हमारा। तो ये टेडी बियर के लिए हमने स्लाइम ले ली है, किस स्लाइम से बनेगा। तो ये देखें। अब आए देखते हैं कैसा, हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसा बनता है। तो गाइस ये देखें, इतना सा फेस मैंने इसका बना लिया है। तो अब इसकी आइज़ और नोज़ लगाते हैं। तो गाइस मैं इसका नोज़ लगा रही हूँ, ये देखें। तो गाइस ये देखें, मैंने उसका पेट ये वाला हिस्सा बनाया। अभी इसके ऊपर दिल लगाना है और ये बाजू उसके अब इसके साथ जोड़ती हूँ मैं। तो गाइस ये देखें, मैंने बाजू इसका ये पेट वाला हिस्सा जोड़ लिया है। तो अब आगे इसकी टांगे बनाते हैं, ये वाली, और आगे हार्ट। तो गाइस फाइनली मेरा टेडी बेयर तैयार हो चुका है और देखें कैसा है। कितना प्यारा बना है, देखें। तो हमारे अगले कोई चैलेंज हमें दें तो हम आपको नया टेडी बेयर या जो भी आप चैलेंज देंगे तो हम उसे पूरा करेंगे। तो अभी के लिए बाय बाय।